Good morning, student of class 3. How are you? I hope you all are fit and healthy. So, welcome back to your EVS class, student. Today date is 14 August 2021 and I am teaching you chapter number 6, Birds Our Feather Friends. Let's do little recapitulation what we have done in the previous video. So student, in the previous video I explained you fifth and class of the birds, that is flesh eating birds. Flesh eating birds have strong and sharp claws, and the claws of a flesh eating birds are also known as talons, Talons. After that I explained you the type of fit and class perching birds have. They have 4 toes, 3 in the front and 1 at the back, so that they can easily, in this manner, 3 and 1 at the back, so they can hold the branch. So they can hold the branch easily. Example are sparrow and crow. After that, scratching birds. So they dig the soil. So that is the reason their claws are very hard. उनके claws जो होते हैं बहुत ही hard होते हैं, ठीक है? So they dig the soil with the help of their claws, and in this manner they eat the small insects. After that, student, we discuss the class of the climbing birds. Okay, the class of the climbing birds, they have 4 toes, 2 in the front and 2 at the back. Okay, climbing birds, they have 4 toes, 2 in the front and 2 at the back, so that they can, in this manner, 2 toes in this manner and 2 toes in this manner, so they can hold the tree, so that they can, because they make holes. For example, woodpeckers, they make holes in the bark of the tree, so their toes are in such a manner so that they can easily cling on them. Is it clear? Then next is the, I explained you the toes of the swimming birds. They have webbed feet. Okay, they have webbed feet. For example, in other birds you see there is a gap between the toes, but in the swimming birds, those who are swimming in the pond or in the river, they have a webbed feet. Okay, their toes, you will see their toes are joined, so they can easily swim. So these toes, there is no gap between the toes, they are joined, so they can easily swim in the water. And after that I discuss with you the toes of the wading birds. So they have a long feet and their toes are very spread. उनके फीट लंबी होती है, टोज क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा स्प्रेड होते हैं, बिकॉज दे ईट फिश. हिरोन का एग्जांपल मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, दे ईट फिश, सो दे कैन इजीली वॉक इन द मड वाटर में वो इजीली वॉक कर सकें, इसलिए उनके टोज क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा स्प्रेड होते हैं, और लॉन्ग फीट भी होती है, जिससे कि बर्ड क्या रहे, वेट रहे. ठीक है, अगर लेग्स बड़े, फिट बड़ी नहीं होगी तो पूरा जो वाटर है उसके बॉडी में लगेगा बर्ड के, तो इसलिए वो लोग के जो लेग्स होते हैं फिट होती है, बड़ी होती है, लॉन्ग होती है, और उनके जो टोज होते हैं वो
बहुत ज़्यादा स्प्रेड टोज होती है, सो दैट दे कैन इजिली मूव वेडिंग बर्ड्स. आफ्टर दैट, नाउ टुडे in today video I explain you different types of a nest made by the birds. ठीक है, in today video we will discuss different types of a nest which is made by the birds. So all the birds, why the bird make the nest? Because bird come in the category of a oviparous bird. Oviparous bird means their young ones come out from the egg. Their young ones comes out from the egg. That is the reason the bird come in the category of a oviparous animals. Now before laying the eggs, मतलब अंडे देने से पहले तो birds क्या करते हैं बेटा? Before laying the eggs they make the nest, and in the nest they lay the eggs, and for many days the bird sit on the egg to make the egg warm, because due to the warmth of the bird their young ones grow which are inside the egg. Which are inside the egg, उनकी क्या ग्रोथ तेजी से होगी जब वो एग क्या रहेंगे? वार्म रहेंगे. ठीक है. आफ्टर फ्यू डेज द एग्स हैच. एग की जो आउटर शेल होती है बेटा वो ब्रेक हो जाती है. ठीक है, एग की आउटर शेल ब्रेक हो जाती है, एंड फ्रॉम दैट एग द यंग वंस ऑफ द बर्ड्स कम आउट. बट at the time when young ones of the birds come out of the egg, at that time they don't have any feathers. क्योंकि बर्ड्स को हम लोग कैसा एनिमल बोलते हैं? बर्ड्स को हम लोग बोलते हैं द एनिमल्स विच कैन फ्लाई. और फ्लाई के लिए क्या जरूरी है बेटा? फ्लाई के लिए फेदर्स होना जरूरी है. लेकिन जब यंग वंस बर्ड्स के आते हैं बेटा तो उस समय उनकी बॉडी पे कोई भी फेदर नहीं होता है. दे आर विदाउट द फेदर. After few days, slowly the feather develop into their body, and now this is the responsibility of their parents. Means female bird and male bird, they feed their young ones. वो उनको feed करते हैं, and even they teach them how to fly. And when the bird was able to fly, then they left the nest. जब बर्ड उड़ने लगते हैं उनके बच्चे, तब वो लोग नेस्ट को क्या कर देते हैं? लेफ्ट कर देते हैं, छोड़ देते हैं, उससे उड़ के चले जाते हैं. ओके, नाउ वी विल एंड इन डिड यू नो वेरी गुड थिंग इज एंड स्मॉल एक्सप्लेनेशन इज आल्सो गिवन हाउ द बर्ड्स मेक देयर नेस्ट. सो व्हाट आर द मटेरियल्स व्हिच इज यूज्ड बाय द बर्ड्स फॉर मेकिंग द नेस्ट. सो ट्विग्स है, स्मॉल छोटी छोटी पेड़ों की लकड़ियां, टहनियां, उनको यूज कर लेते हैं. लीव्स ऑफ द ट्रीज. ओके, दे कैन आल्सो यूज कॉटन. कॉटन किसको कहते हैं? रुई. कॉटन के भी पेड़ होते हैं बेटा. ठीक है, आपका जिधर म्यूजिक रूम है और स्पोर्ट्स रूम है वहाँ कॉटन के पेड़ हैं. आप लोग देखते होंगे अप्रैल के मंथ में बहुत सा कॉटन उगते हुए आप देखते होंगे. तो कॉटन वी गेट फ्रॉम द प्लांट. इट इज ए वी गेट दिस फ्रॉम द कॉटन ट्री. ओके, सो दे यूज कॉटन आल्सो, दे यूज वुल आल्सो, जो ऊन होती है जिससे आपकी मम्मी लोग स्वेटर बनाती हैं तो वो भी यूज वो लोग कर लेते हैं. और दे यूज आयरन वायर आल्सो. इज इट क्लियर? सो एंड दीज आर द थिंग्स, एंड दे आल्सो यूज पीसेस ऑफ क्लोथ आल्सो. सो दीज आर द थिंग्स which they use for making the house, or they are getting all these things from their surroundings. जो उनके surroundings में चीजें होती हैं उन्हीं को यूज करके वो क्या बनाते हैं? नेस्ट बनाते हैं. इवन दे यूज पेबल्स आल्सो. स्टोन के जो होते हैं छोटे छोटे स्टोन्स, उनको यूज करके भी वो नेस्ट बनाते हैं. ठीक है. सो ये अब हम लोग डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेस्ट की जब बात करेंगे तो हम लोग ये सारी चीजें क्या करेंगे? डिस्कस करेंगे. ठीक है. So did you know it is given about a cuckoo, जिसको हम लोग कोयल भी बोलते हैं. सबसे स्वीट साउंड किसकी होती है? कोयल की ही होती है बेटा. ठीक है, ये बहुत ही लेजी बर्ड होता है. सबसे अच्छी आवाज जो होती है बर्ड्स में वो किसकी होती है? कुकू की, जिसको आप लोग हिंदी में कोयल भी बोलते हैं. ठीक है, आपने हिंदी की क्लास में आपको हो सकता है कि कोयल पे कोई कविता भी हो, कोई पोइम भी हो आपको कुकू बर्ड पे. ठीक है, वो जो कि आपने पढ़ी होगी.
अब देखो, जब when we are talking about the cuckoo bird or you can say कोयल, so they are very lazy bird, ये बहुत ही lazy bird है, ठीक है। ये अपना नेस्ट नहीं बनाते, ठीक है, ये दूसरे के नेस्ट में अपने अंडे दे देते हैं, ठीक है। तो ये किसके नेस्ट में अंडे दे देते हैं? क्रो के। किसके नेस्ट में अंडे दे देते हैं? क्रो के। और क्रो को लगता है ये उसी के अंडे हैं, और उसके बच्चों को फीड करना, अंडों को हैच करना, फीड करना, सब कुछ कौन करता है? क्रो करता है। तो दे आर, cuckoo is a very lazy bird, they don't make nest, they lay their eggs in the nest of other bird like a crow. Is it clear? So it is given in, did you know, you underline this question many times. This question asked in the examination, name the bird who lay eggs in the nest of other bird. So answer is cuckoo bird. A cuckoo, or you can say koel, does not make a nest, it lays its egg in a crow nest and lets the mother crow look after the baby cuckoo. ठीक है, तो इसे अंडरलाइन कर लो। नाउ वन बाय वन वी विल डिस्कस by which materials these birds are making the nest. So let us start with the tailor bird. Okay, let's start with the tailor bird. Now first of all, you see in the picture, this is the nest of the tailor bird. Okay, this is the, in this picture it is shown, this is the nest of the tailor bird. Now first of all, student, you understand which material is used by this bird for making the nest. So material used is, material used for making the nest, that is cotton. Cotton, they use cotton, wool, thread, and dry grass. So what is the material used by the tailor bird for making the nest? So the material used by the tailor bird for making the nest is cotton, wool, thread and dry grass. With the help of this material, the tailor bird make their nest with the help of this material. Now second question arises, student, why the name of the bird, we give the name to this bird as a tailor bird? हमने इस बर्ड का टेलर बर्ड नाम क्यों रखा? देखो, जितने भी एनिमल्स हैं ये सब हैं, तो इनके नाम हम ह्यूमन बींग्स ने रखे हैं अकॉर्डिंग टू इनकी ईटिंग हैबिट को देख के, ठीक है, ये सब चीज़ों को देख के, और हम ही ह्यूमन बींग्स ने इनको कैटेगराइज किया, नेम दिए हैं। इज इट क्लियर? सो इसे टेलर बर्ड क्यों बोला हमने? तो व्हाट इज द रोल ऑफ ए टेलर? टेलर से आप क्या समझते हो? द पर्सन हु स्टिचेस द क्लोथ। टेलर कौन होता है बेटा? वो पर्सन होता है जो क्लोथ को स्टिच करने का काम करता है। ही कट द क्लोथ एंड आफ्टर विद द हेल्प ऑफ द थ्रेड ही स्टिचेस द क्लोथ एंड ही मेक्स न्यू क्लोथ्स फॉर अस। तो इन द सेम मैनर इसे टेलर बर्ड का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि टेलर का काम क्या है बेटा? वो क्लोथ्स को कट करता है, उसके बाद थ्रेड से स्टिच करता है उससे, ठीक है। ये जो हमने कपड़े पहन रखे हैं, तो टेलर ने ही बनाए हैं ये कपड़े, क्योंकि कपड़े क्या, बिल्कुल आप कभी भी कपड़े खरीदने जाओगे तो वो बिल्कुल आपको 1 मीटर 2 मीटर ऐसे हम लोग लेके आते हैं, फिर वो आपके बॉडी का साइज लेते हैं, उसको कट करते हैं, उसको बाद उसको बनाने का काम कौन करते हैं? टेलर करते हैं। तो वाई दिस बर्ड इज नोन एज ए टेलर बर्ड? क्योंकि ये बर्ड भी अपनी बीक को यूज करता है, ठीक है। सो जैसे आप लोग निडल से थ्रेड, निडल में थ्रेड डालते हो और उसके बाद उसमें
कहीं अगर कपड़ा है तो उसको स्टिच कर लेते हो ना, बटन लगा लेते हो ना, तो इन द सेम मैनर ये बर्ड जो होता है अपनी बीक को निडल की तरह यूज करता है, और जो लीव्स को भी ये बर्ड यूज करता है, ठीक है, और उसको एकदम आपस में क्या कर देता है, स्टिच कर देता है, इसीलिए इसको क्या बोला गया है, टेलर बर्ड बोला गया है। देखो आप, ठीक है, तो टेलर बर्ड यूज इज बीक लाइक ए निडल टू सीव लीव्स विद मटीरियल लाइक, और लीव्स को स्टिच करने के लिए ये क्या मटीरियल यूज करता है, थ्रेड यूज कर सकता है, वूल यूज कर सकता है, ठीक है, और इसमें कॉटन और ड्राई ग्रास भी ये बर्ड यूज करता है। तो कॉटन और ड्राई ग्रास ये नेस्ट में रखता है, जिससे कि नेस्ट क्या रहे, वार्म रहे, क्योंकि बर्ड को पता है कि जब उसके बच्चे आएंगे, एग से बाहर आएंगे, तो उनके बॉडी पे कोई फैदर नहीं होगा, उन्हें ठंड लगेगी, उनकी बॉडी पे कोई फैदर नहीं होगा, तो वो ऐसा नेस्ट बनाता है जिससे कि बर्ड की जो बॉडी है वो क्या है, वार्म रहे। तो दैट इज द रीजन वो अपने नेस्ट में ड्राई ग्रास और कॉटन भी यूज करता है, ठीक है। सो दिस इज ऑल अबाउट टेलर बर्ड। तो टेलर बर्ड क्या करता है, टेलर बर्ड use its beak मतलब चोंच हो गई, use its beak like a needle, ये अपनी बीक को कैसे यूज करता है, लाइक ए निडल, क्योंकि हम लोग क्लोथ को स्टिच करने के लिए निडल को यूज करते हैं ना, निडल में ही धागा लगाते हैं, तो ये अपनी बीक को कैसे यूज करता है, टेलर बर्ड यूजेस बीक लाइक ए निडल टू सीव लीव्स, पत्तों को स्टिच करने के लिए, टू सीव लीव्स, इज इट क्लियर, and what are the material he used to stitch the leaves को, तो वो मटेरियल क्या यूज करता है, वूल यूज कर सकता है या थ्रेड यूज कर सकता है, ठीक है, और वो अपने नेस्ट में कॉटन भी यूज करता है, और ये क्या करते हैं, ड्राई ग्रास भी यूज करता है, जिससे कि नेस्ट क्या रहे, वार्म रहे, नेस्ट कैसा रहे, वार्म रहे, नेस्ट वार्म रहेगा तो इट इज गुड फॉर द young ones of a birds when they come out from the eggs, at that time they are without the feathers. So this is all about the tailor bird. नेक्स्ट है सी द नेस्ट ऑफ द वेवर बर्ड्स, बहुत ब्यूटीफुल नेस्ट होते हैं वेवर बर्ड के, ये देखिए, दिस इज द नेस्ट ऑफ ए वेवर बर्ड। तो नाउ नेक्स्ट इज वी विल डिस्कस दैट द वेवर बर्ड। ठीक है, तो बेटा वेवर बर्ड, अब इसका नाम वेवर बर्ड क्यों पड़ा, ठीक है। अब देखो जो कपड़ा बनाते हैं, ठीक है, बुनकर जिन्हें बोलते हैं हिंदी में, कपड़ा बनाने वाले, तो ये उन्हीं के स्टाइल में अपना नेस्ट बनाता है, जैसे वो लोग थ्रेड को क्रिस क्रॉस करके आपस में जोड़ते रहते हैं और इससे क्लोथ तैयार होता है। कभी आप कोई क्लोथ देखना, आप सिंगल सिंगल उसमें से थ्रेड निकालोगे तो वो निकलते जाते हैं, क्योंकि इसको मशीन्स पे हैंडमेड भी है, अब तो बहुत बड़े बड़े हैंडलूम्स हो गए हैं, बड़ी बड़ी मशीनें हो गई, जो काम पहले ह्यूमन बींग्स करते थे, ठीक है, जो काम पहले ह्यूमन बींग्स करते थे अब तो मशीनें कर रही हैं, और बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा क्लोथ वो बना देती हैं, ठीक है। तो बुनकर लोग, जो वेबर लोग होते थे, जो कपड़ा बनाने का काम करते थे, ये क्या पहले क्या होता है, थ्रेड तैयार किया जाता है। आपने पुराने ज़माने का वो चरखा देखा गांधी जी वाला, तो उस पर कॉटन से क्या पहले उसको कर करके थ्रेड तैयार होता था, और थ्रेड से फिर क्लोथ बनते थे, खादी के कपड़े, ठीक है।
तो वेवर्स क्या करते हैं, क्रिस क्रॉस करके इन थ्रेड्स को आपस में जोड़ के कई थ्रेड्स को जोड़ते चले जाते हैं, तो क्लोथ तैयार होता है। इस तरह क्लोथ तैयार होता है, सिंगल थ्रेड को आपस में जोड़ के। ठीक है, सिंगल थ्रेड, क्योंकि आप छोटे बच्चे हो, आप सोचते होगे कि क्लोथ, तो जैसे आपको लग रहा है ये जो मैंने शर्ट पहन रखी है, तो ये सिंगल थ्रेड होंगे सारे, पूरे सिंगल थ्रेड को मशीन के द्वारा क्रिस क्रॉस मेथड से आपस में ज्वाइंट कर करके क्या बनाया गया है, ये पूरा क्लोथ तैयार किया गया है, थ्रेड से बनता है। ठीक है, तो वेवर क्या करते हैं, क्रिस क्रॉस कर करके क्लोथ तैयार किया करते हैं। ठीक है, तो द टेक्निक विच इज अप्लाइड बाय दिस बर्ड इज वेरी सिमिलर टू दैट। जो नेस्ट बनाने में जो टेक्निक यूज की है इस बर्ड ने, वो बहुत सिमिलर है क्लोथ बनाने की टेक्निक से। दैट इज द रीजन इस बर्ड का नाम पड़ गया वेवर बर्ड। इज इट क्लियर? नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल अंडरस्टैंड व्हाट आर द मटेरियल यूज्ड बाय दिस बर्ड। मटेरियल यूज्ड, फर्स्ट ऑफ ऑल पढ़ लो मटेरियल यूज्ड। ट्विग्स एंड, छोटी छोटी लकड़ियां, ट्विग्स एंड ग्रास। ठीक है, सो ये ट्विग्स को, छोटी छोटी लकड़ियों को और ग्रास को आपस में क्रिस क्रॉस करके अटैच करता जाता है और इस तरह अपना नेस्ट बनाता है। और इसका नेस्ट बहुत स्ट्रांग होता है। वेवर बर्ड के नेस्ट, जब आप लोग कभी ट्रेन से कहीं जाते हो, देखो जैसे मैंने अभी टेलर बर्ड के बारे में बताया था, टेलर बर्ड क्या है, एक स्मॉल बर्ड है और ये नेस्ट कहाँ बनाता है, स्मॉल प्लांट्स में। स्मॉल प्लांट्स में होता है श्रब्स जो होते हैं, जैसे रोज है, हिबिस्कस है, ये सब ऐसे प्लांट्स हैं जो घरों में भी होते हैं और कम हाइट के होते हैं। ठीक है, प्लांट्स की सारी कैटेगरी तुम लोग को बताई थी, जो कि क्रीपर, क्लिम्बर्स और तुम्हारे हर्ब्स, इसमें नेस्ट नहीं बन सकता क्योंकि इनकी स्टेम बहुत ज़्यादा वीक होती है। इनको तो ये तो खुद ही दूसरे के सपोर्ट से चलते हैं। हर्ब्स सबसे छोटे साइज के होते हैं, तो क्रीपर, हर्ब्स और क्लाइंबर, इनमें नेस्ट नहीं बनता। ठीक है, तो नेस्ट बनता है श्रब्स में या तो ट्री में। अब ये जो वेवर बर्ड है, ये बड़े पेड़ों पे अपने नेस्ट बनाता है। आप कभी देखोगे, या तो आपने विलेजेस में देखा होगा, या तो आप बाई ट्रेन कहीं जर्नी करने जाओगे, ट्रेन के किनारे आप देखोगे बहुत से पेड़ आपको दिखते होंगे। उन पेड़ों पे आपको लटके हुए घोंसले नजर आएंगे, जो हवा में ऐसे लटके हुए घोंसले। तो ये कौन बनाता है, वेवर बर्ड बनाता है। और ये अपने नेस्ट कहाँ बनाता है, बहुत बड़े बड़े पेड़ों पे। ठीक है, और इसके नेस्ट जो होते हैं बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं बाकी बर्ड्स के नेस्ट से। अगर आप, क्योंकि बाकी जैसे ये टेलर बर्ड ये घर में बनाता है, कई बार होता है कि बच्चों को क्यूरियोसिटी होती है कि कैसे नेस्ट बनाया, उसको टच करने लगते हैं, देखने लगते हैं, तो उसमें भी उसका घोंसला टूट सकता है। लेकिन इसका जो नेस्ट होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है, क्योंकि ये ओपन स्पेस, बड़े बड़े पेड़ों में बना रहा है। तो आप सोचो, बाहर ओपन में बड़ी चीज पे अगर आप नेस्ट बना रहे हो तो वो स्ट्रांग होना चाहिए। अगर वो नेस्ट स्ट्रांग नहीं होगा तो बहुत तेज हवा चलेगी तो भी नेस्ट नीचे गिर सकता है, रेन से भी गिर सकता है। ठीक है, तो ये जो नेस्ट बनाता है ये बिग ट्रीज पे बनाता है और इसके जो नेस्ट होते हैं वो बहुत ही स्ट्रांग होते हैं। ठीक है, तो वेवर बर्ड्स का लिख लेते हैं। वेवर बर्ड्स मेक अ वेवर बर्ड्स makes a beautiful and strong nest, इसका नेस्ट ब्यूटीफुल, सबसे ब्यूटीफुल नेस्ट देखने में वेवर बर्ड का ही होता है। वेवर बर्ड मेक्स अ ब्यूटीफुल एंड स्ट्रॉन्ग नेस्ट। ठीक है, और ये किसको, बाय वीविंग ट्विग्स एंड ग्रास टुगेदर, किस दो चीजों को आपस में क्रिस क्रॉस करके ज्वाइन करके बनाता है,
तो इसको छोटी छोटी लकड़ियों को और ग्रास को, ठीक है। नेक्स्ट है द ईगल एंड वुल्चर। फर्स्ट ऑफ ऑल सी, ये भी ट्री पे अपना नेस्ट बनाते हैं। सी द नेस्ट ऑफ द ईगल एंड वुल्चर्स, ये एक ऐसा नेस्ट बनाते हैं। सो नाउ ईगल एंड वुल्चर, now how they make their nest with the help of a small sticks, पतली पतली लकड़ियों से, सूखी लकड़ियां, ठीक है। तो दे पुट देम टुगेदर, और इसके जो नेस्ट होता है, जैसे हम लोग कप नहीं होता है शैलो कप, डीप थोड़ा, तो जैसे जिस कप में हम लोग चाय पीते हैं, तो कुछ इसी स्टाइल का ये अपना नेस्ट बनाता है, ठीक है। तो what are the material used by this bird? Material used is, material used में आ गया, material used sticks, ठीक है, स्टिक्स को यूज करता है, सूखी लकड़ियों को यूज करता है, ठीक है। और इन द शेप ऑफ द शैलो कप, ठीक है, जिस तरह कप की शेप होती है, इस शेप का ये क्या बनाता है, नेस्ट बनाता है, ठीक है। सो द ईगल एंड वुल्चर दे मेक नेस्ट बाय, दे मेक नेस्ट by, they make nest by putting they make nest by putting a few sticks together, and the shape is like a shape of nest, that is shallow cup, there. So this type of a house, this type of a nest is made by a eagle and vulture. After that, we will discuss the nest made by a woodpecker. So, see in the picture. So the woodpecker, they make hole in the trunk of the tree, ठीक है, they make hole in the trunk of the tree, क्योंकि इनकी बीक्स जो होती है बहुत हार्ड होती है, ठीक है। ये जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं, उनकी बार्क को क्या करते हैं, उनमें होल करना स्टार्ट करते हैं, और ये ट्रीज के में होल करके अपना नेस्ट बनाते हैं, ठीक है। सो
in this manner the woodpeckers make their nest. Thank you student. We will continue the topic in next video.